गुड मॉर्निंग दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज मैं आपको एक बेहतरीन प्रोडक्ट के विषय में बताना चाहूँगा जिसका नाम है एरोप्लक्स, जो अल्टोस एंटरप्राइजेस लिमिटेड द्वारा प्रोवाइड किया गया है। इस एरोप्लक्स को लेने से आपको कई प्रकार के, जैसे शरीर में आपके 3 प्रकार के बात होते हैं, वात, पित्त और कफ। इस प्रोडक्ट को अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो वात, पित्त और कफ को ये मेंटेन करके रखता है। और इस प्रोडक्ट में जो जड़ी बूटी का मिश्रण किया गया है, जैसे इसमें एरोप्लक्स, मूसली, अश्वगंधा, शतावरी, ब्राह्मी, द्राक्ष, आंवला, गुलाब फूल, शिलाजीत और केसन का संपूर्ण मिश्रण है। और ये मिश्रण आपको जो शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य में सुधार देता है, अतिरिक्त प्रतिरक्षा शक्ति बढ़ाता है और अतिरिक्त ऊर्जा, अतिरिक्त इसमें सहन शक्ति, खनिज और विटामिन से भरपूर है। थकान अवधि में वृद्धि, थकान में आपको ये रिलीफ दिलाता है। ध्यान में ये आपको बहुत ही कारगर होता है। इसीलिए मैं चाहूँगा कि दिन में एक कैप्सूल का उपयोग अगर आप भोजन करने के बाद करते हैं तो ये आपको जिंदगी स्वस्थ रखती है और आपकी जो बैलेंस पावर है उसको मेंटेन करके रखती है। इसीलिए दोस्तों, मैं चाहूँगा कि अधिक से अधिक आप लोग एरोप्लक्स का उपयोग करें और पूरे परिवार में आप जो 18 वर्ष से अधिक हैं उनको सेवन कराते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि आप जिंदगी स्वस्थ बने रहेंगे। और स्वस्थ बने रहेंगे तो आप समृद्ध बने रहेंगे। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि आप ये एरोप्लक्स का उपयोग करें। अल्टोस एंटरप्राइजेस के बैनर तले इसको प्राप्त किया जा सकता है। दोस्तों नमस्कार, अगली वीडियो के लिए धन्यवाद, शुक्रिया। और मैं चाहता हूँ कि आप नेक्स्ट वीडियो मेरा देखें और नेक्स्ट में मैं आपको अगले प्रोडक्ट के विषय में बताऊंगा जिसका आप उपयोग कर सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया।